नमस्कार। देसीइलाज.com में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे हिचकी की। दोस्तों, कभी कभी हिचकियाँ लोगों को परेशान कर देती हैं। हिचकी में साधारणतः ये माना जाता है कि शरीर में कहीं ना कहीं पानी की कमी हो गई है, इसलिए हिचकी आती है। लेकिन हिचकियाँ आती क्यों हैं, इसको जानते हैं। कभी कभी जो खाना हम खाते हैं उसके कारण बॉडी में एसिड ज़्यादा बनता है, या फिर वायु ज़्यादा बनती है और वही वायु हमें हिचकी का प्रारूप ले लेती है। दोस्तों, जब कभी भी हिचकी हो उसको कई तरीके से बंद की जा सकती है। कुछ लोगों ने प्रयोग किया है। उन्होंने अपने दोनों हाथों की उंगलियां दोनों कानों में डाली हैं और कहते हैं कि उससे भी हिचकी बंद हो जाती है। आप इसको इस तरीके से बंद करेंगे अगर, तो कुछ नसें शायद दबती हैं जिसकी वजह से हिचकी बंद हो जाती है। एक ये प्रयोग आप करके देख सकते हैं। इसके अलावा यदि ये काम नहीं कर रहा है तो दूसरा आप प्रयोग करके देख सकते हैं। उसमें आप प्याज का रस ले लीजिए 10 ग्राम, और उसमें 10 ग्राम उसमें शहद मिला दीजिए। इसको दोनों चीज़ों को मिलाकर चाट कर खाने से उससे भी तुरंत हिचकी बंद हो जाती है। अगर आपको प्याज का रस नहीं मिल रहा है, तुलसी के पत्ते आपको आसपास मिल रहे हैं, तो करीब तुलसी के पत्ते लेकर उसका करीब 10 ग्राम उसका रस निकाल लीजिए और उसमें 5 ग्राम शहद मिलाइए। इसको खाने से भी हिचकी बंद हो जाती है। चौथा प्रयोग एक और कर सकते हैं कि अगर आपको कहीं अदरक मिल जाए, अदरक के आप छोटे छोटे पीसेस कर लीजिए और उसको मुंह में डाल के चबाते रहिए, हल्का हल्का चूसते रहिए, उससे भी हिचकी बंद हो जाती है। एक और प्रयोग करके देख सकते हैं। अगर आपको इलायची मिल जाए तो 4-5 इलायची ले लीजिए और उस इलायची को छीलिए नहीं, उसका छिलका रहने दीजिए। उसको हल्का सा कूट करके और उसको आप पानी में करीब आधा लीटर पानी में उसको आप बॉइलिंग के लिए छोड़ दीजिए। जब वो पानी 200 ग्राम रह जाए तो आप उस पानी को छान कर और हल्का सा गुनगुना शेप नहीं, अगर उसको आप जिसको हिचकी आ रही है उसको पीने के लिए दे दें तो हिचकी काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाती है। ये सब छोटे छोटे प्रयोग हैं। हिचकी कभी कभी ज़्यादा हो तो वो कभी जानलेवा भी हो सकती है, इसलिए ट्राई करके देखिए। और इन प्रयोगों से किसी तरीके से भी अगर आपको हिचकी की प्रॉब्लम हो रही है और वो सही होती है तो हमें हमारे कमेंट बॉक्स पे आप कमेंट करना ना भूलिए। आपको इस प्रयोगों से आपको आराम मिला, नहीं मिला, क्या फ़र्क पड़ा, आप एक बार हमको ज़रूर कमेंट करिए, बताइए, जिससे कि हम भी उस चीज़ को आगे और प्रेरित कर सकें लोगों को।